भाई यार काफी खतरनाक बारिश आ रखी है यार इसमें। देखते यार खाना खाना तो अभी देखेंगे क्या होता है। खाना खाना थोड़ा बहुत मैंने कहा लकड़ी लकड़ी करते एक चलो वहाँ टेंट भी कर रहा है। भाई जगह तो बढ़िया नहीं है लोकेशन का भी यार। यहाँ पे एक तो लकड़ी की भी कमी है यार। भाई अंधेरा जैसा हो नहीं रखा है क्योंकि मौसम कुछ से हो रखा है, लेकिन टाइम कितना रखा है 3:30 से ऐसे आसपास है भाई। देखते रात बिताने का हमें मौका मिला तो हम रात भी बिताएंगे। लोकेशन की भी तगड़ी यार, मजा बहुत आ गया। टेंट पिच कर, मजाक मत कर, प्लान कर ऐसा भी करते हैं। ये मजाक मस्ती वाला करेगा यार तो थोड़ा सा टेंट लगाते। भाई जितनी स्पीड से हो सके ना टेंट पिच कर लेते हैं क्योंकि मेरे को लग रहा है बारिश होगी यार, क्योंकि खतरनाक अभी तो अभी एक बार आई यार तगड़ी बारिश। मैंने कहा आप तो भीगते हैं, लेकिन फिर अभी थोड़ा कम हो चुकी है बारिश, तो मेरे को लगता है आएगी रात में तगड़ी आएगी। भाई बारिश आ चुकी है भाई तगड़ी वाली। ऊपर देख प्रेम, प्रेम ऊपर देख बारिश। नेपाल में देखो यार क्या हो रखा है साहब। नेपाल में देखो भाई माय गॉड। मेन पॉइंट में डाल बस आराम से स्लो मोशन मस्त कर गया, स्लो मोशन बढ़िया तरीके से। रेन साउंड गाइस। तो आज लागो यहाँ तो था टेंट पिच कर लेते डाल फिर स्पीड प्रेम स्पीड से ही भाई नया टेंट में देखते हैं आज पानी आता है कि नहीं। डाल धक्का दे आराम से पानी पानी हो चुका है पीछे से, धक्का दे हल्का हल्का धक्का। ये तो चाहिए था। तो आप इसको अंदर रख लेते हैं, इसमें ज़्यादा सामान तो आज मैंने आया नहीं। अरे और अंदर भाई पानी अंदर चला गया रे, फिर फटाटा। भाई देख लो टेंट के अंदर पानी पानी हो चुका है। खतरनाक बारिश आई है यार, बाहर तो आओ एक बार। बंद करा। तो भाई यार काफी खतरनाक बारिश आ रखी है यार, प्रेम खतरनाक आ रखी है ना। हाँ यार बारिश में मजा आ गया। साउंड सुनो सब अभी रात नहीं हो रखी भाई, टाइम मौसम के उससे भाई अजीब ही हो रखा है यार, टाइम तो अभी कुछ हो ही नहीं रखा है। तो भाई देखो बैग का हाल देख लो और नमकीन निकाल रखी इसमें। देखते यार खाना खाना तो अभी देखेंगे क्या होता है। चलो नमकीन खा यार प्रेम। खुद को ना तारीफ कर रहा भाई मेरी ये। अच्छा
अरे बारिश मेरे को नहीं लगती रुकेगी करके। मेरे को भी नहीं लग रहा है कि बारिश रुकने वाली है। चलिए अभी खाना बनाते हैं भाई, बारिश सारी रुकेगी ना, टाइम बहुत है। तो भाई मैं यहाँ पे आ चुका हूँ और टेंट ऊपर है भाई, देख लो। मैं यहाँ पे मैं खाना थोड़ा बहुत मैंने कहा लकड़ी करते हैं, एक तिरपाल पर लगाएंगे, क्योंकि देखते यार खाना तो अब मेरे को मुश्किल ही लग रहा है बन पाएगा, क्योंकि अब बारिश इतनी खतरनाक लग चुकी है। देख लो साइड पे देख रहे हो, खतरनाक यार रेन, फुल रेन, हैवी रेन हो चुकी है। कुछ प्रेम टेंट के अंदर ही है, तो मैं सोच रहा हूँ यार घर तो थोड़ा दूर ही है, रात ऐसे ही काटते हैं भाई। और लाइट है कुछ नहीं है, आपको सुबह मिलेंगे। फ़ोन भी स्विच ऑफ होने वाला है यार, ये भी पावर बैंक में चार्ज लगाते हैं। आवाज़ देख रहे हो बारिश की खतरनाक, तो चारों ओर देख लो भाई। तो आपको सुबह मिलेंगे भाई, ठीक है। तो भाई देख रहे हो, तो ऊपर ही टेंट के वहाँ पे टेंट है, चलो वहीं पे जाते हैं। गुड मॉर्निंग गाइस। भाई साहब रात जैसे कट रखी है ना, मैं जानता हूँ भाई ठंडा इतना हो रहा है ना, यहाँ पे हाथ पूरे लॉक हो चुके हैं, पानी टेंट के अंदर घुस रखा है भाई साहब। अभी मौसम बहुत ख़राब हो रखा है भाई साहब। देखो भाई मौसम कैसा हो रखा है, और उस साइड को भाई वहाँ पे ना बर्फ़ पड़ रखी है। तो वो कहाँ पे से दिखेगी बताओ, ऊपर वहाँ पे से, वहाँ पे मंदिर ना, वहाँ से दिखेगी, वहाँ पे बर्फ़ दिख जाएगी। लेकिन कोहरा लग रखा है, उसकी वजह से कुछ दिख भी नहीं पाएगा यार। भाई यहाँ पे बैठ रखे, भूख काफ़ी लग गई है यार, कल सुबह से खाना ही नहीं खा रखा है। तो देखते हैं यार, कुछ हो सकता है तो खाना ना बनाते हैं। मैं तो रात में सोचा था एक बार मैं घर को भागता हूँ। मैं भी टेंट उड़ के वहाँ पहुँच गया था भाई, जब वो भागा ना टेंट तो उड़ के वहाँ पहुँच रखा था, वहाँ खेत में। भाई क्या सीन था उस समय भाई, मैं तभी मैंने वीडियो ही नहीं बनाई भाई। मैंने कहा छोड़ो यार, अभी जान बचानी मुश्किल हो रखी है। वो तो भाग गया, पूरा टेंट में पाला पड़ रखा है भाई। टेंट में देखो ना पाला कितना पड़ रखा है, देखो देखो ये अंदर कीचड़ ही कीचड़ हो रखा है, पूरा पानी पानी। भाई नेपाल में देखो ना कितना खतरनाक कोहरा लग रखा है, खतरनाक सा। यहाँ पे आ रखा हूँ मैं, देखते हैं यहाँ लकड़ी मिल जाए तो। ये कच्ची लकड़ियाँ हैं यार, एक बड़ा पेड़ तो है लेकिन इसमें तोड़ेंगे कैसे। तो भाई देखो आग ही नहीं जल रही यार। एक बार जली थी जब मैंने पन्नी हन्नी लगाई, पॉलीथीन वगैरह थोड़ा बहुत लगाया ना, उसकी वजह से जल गई थी। अब जल ही नहीं रही है यार। इनको बॉईल करते हैं पहले, फिर खाते हैं। कहा भाई आग नहीं जल रही, उधर साइड से तो हल्की हल्की धूप आने लग गई है। रख दी है और आग भी फिलहाल जल चुकी है और धूप भी आ चुकी है भाई देखो। लेकिन बादल हटने रखे भाई, देखो इस साइड तो वैसे की वैसे है भाई। देखो बादल देखो कितना काला मौसम हो चुका है इस साइड को। देखो आधा एक घंटा हो चुका है, मैंने लगभग 1-1.5 घंटे से इसको मैं ट्राई कर रहा हूँ आग जलेगी करके, नहीं जल रही भाई। देख लो टाइम ही देख सकते हो आप कितना हो चुका है।
धूप उप आ चुकी है मस्त तरीके से। एक काम करते हैं, हो गया घर में खाएंगे, अभी तक तो घर पहुंच जाते, पानी यानी सब करते हैं। चलो ऐसा ही होता है यार, विंटर में तो ऐसा ही होता है, आग आग जलती नहीं है, खाली हमारा भी टाइम वेस्ट हो गया अपना। आलू कच्चे ही हैं भाई, पक भी नहीं रखे हैं। सामान हमें पैक करते हैं भाई, और क्या कर सकते हैं भाई। नेक्स्ट डे फिलहाल दोस्तों अभी टेंट तो होल्डिंग करके बैग में डाल दिया, पैकिंग हो चुकी है मस्त तरीके से। तो यार एक अफसोस रहा है यार, ये आग ही नहीं जली ना यार, खाना वाना भी नहीं खा पाए हम। चलो कोई ना यार, घर जाके खाएंगे आराम से। अभी भी यार रेनी वेदर ही हो रखा है, जब बारिश हो ही जाए अच्छे से तबाही कर ही जा रही है। मेरी तो हराम नींद भी लग रही है यार, क्योंकि रात भर सो ही नहीं रखा उस टेंट की वजह से, अंदर पानी आ रहा था इसमें। तो आई होप आपको ये छोटी सी कैंपिंग वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो, तब तक टेक केयर जिन्हें बाय बाय। 4 दिन में वीडियो आएगी एक। भाई हालत जितनी ख़राब हो रखी है ना, आज तो काफ़ी ज़्यादा थकान भी हो रखी है, कैसे पहुँचे जाएगा घर। चलो देखते हैं यार, भूख भी काफ़ी लग रखी है यार, विंटर में तो आगे नहीं जलते। चलो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय बाय।